guys, welcome back to my channel. My name is sulagna Mukherjee. I hope you guys are doing great. So for today's video, I did my dogs control my day for 24 hours. So I hope you guys will like this. So without wasting time, let's get started. नहीं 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 So for breakfast we have got two options which are milk, egg or bread and butter. यहाँ पे है bread and यहाँ पे है milk and egg. तो देखते हैं मेरे डॉग इसमें से कौन चुनता है. एंड यहाँ पे बिस्किट एज अ पेपर वेट की तरफ रखा हुआ है. So yeah, let's call them. जूली. ओके सो जूली तो नहीं आया बट मेरा डॉग टॉमी तो आ गया. तो टॉमी जो चूज़ करेगा मुझे वो खाना होगा. सो ओके वो ये खा लिया मिल्क एंड एग लेके भाग गया वो. देखो ओके सो हम मिल्क एंड एग खाएंगे. आ गया है मेरा मिल्क एंड इसमें बहुत सारा मलाई भी है बट ठीक है. एंड यहाँ पे है मेरा एग एंड चॉकलेट जो मैं इसके अंदर डाल देती हूँ क्योंकि अभी हम खाते हैं. अभी मैं करने वाली हूँ स्टडी फॉर 1 आवर, स्टडी फॉर 3 आवर्स. तो देखते हैं ये अभी क्या करने वाला है. क्या करने वाला? Do you like to have? Eat. No. Okay. अभी हो गया है आफ्टरनून. तो अभी मुझे बात करना था. मैं स्टडी कर चुकी हूँ 3 घंटे के लिए. सो अभी मैं लिखी हूँ हैव बाथ एंड नो बाथ. तो देखते हैं कौन सा मतलब चूज़ होता है. मेरे डॉग से यहाँ पे आके बैठ गया है. एंड बड़ा डॉग तो भाग गया क्योंकि ये आ गया है. तो छोटे डॉग से मेरे बड़े डॉग डरता है. आप सोच सकते हो एक जर्मन शेपर्ड इस छोटे से 2 फुट का डॉग से डरता है. आप सोच सकते हो. मुझे नहाना तो है तो लेट्स सी क्योंकि वो अब इसकी तरफ मुंह करा हुआ है. तो मैं काम करती हूँ इसको थोड़ा सा पहले घुमा देती हूँ क्योंकि ये हर समय इस साइड वाला ही ले रहा है. तो मैं इसको थोड़ा सा घुमा देती हूँ थोड़ा सा कंफ्यूज हो जाए. उसके बाद इसको चूज़ करना होगा. ओके तो यहाँ से वो आएगा फिर इसे खा पाएगा. तो चलो अब आओ. इट यहाँ पे है इस साइड में है नो बाथ हैव बाथ. तो चलो देखते हैं. टॉमी इट. आए चले. अरे यार ये हर समय इस साइड वाला ले रहा है. नहीं तुम्हें अब बहुत खा लिया तुम. अब जूली को दूंगी मैं तुम्हें नहीं दूँ. जा तुम बार नहीं हो गया. नहीं ठीक है. अब मेरा बड़ा डॉग चूज़ करेगा मतलब जूली चूज़ करेगी. टॉमी को मैं साइड में बैठा दी हूँ ताकि वो ना चूज़ करे. बट मुझे उसे खाना है. मुझे समझ में आ रहा है बट अभी नहीं. अभी तुम बाद में करना ठीक है. अभी चलो जूली करेगी उसके बाद तुम कर लेना. ओके सो यहाँ पे है सो फॉर लंच वी हैव गॉट 2 ऑप्शंस विच इज़ potato, rice, dal or fish and rice. So obviously I want the fish one. Let's see which you gonna choose. Potato और यहाँ पे है fish. तो देखते हैं वो कौन से चूज़ करते हैं. जूली eat. जूली eat. ओ जूली eat. ओके सो वो अभी चूज़ करी है बहुत अच्छे से क्योंकि जूली eat. ओके you choose a fish. Good. He's also a fish lover though. तो गाइस आ गया है मेरा लंच. तो ये है राइस जो मम्मी इतना सुंदर से सजा के दी है. एंड ये है मेरा फिश करी. ये क्या है 2 ही कतला या. सो ये let's have it. I'm so excited. गाइस अभी हो गया इवनिंग. तो मैं लेके आ गई हूँ मैगी एंड
ये है एग फ्राई. तो लेट्स सी विच वन यू गोना टेक फॉर माय इवनिंग स्नैक. जूली ईट. जूली ईट. ईट एग फ्राई. ओ सब खा जाऊँ मैं. खाऊंगी एग फ्राई. दैट्स व्हाट यू वांट मी टू ईट. ओके. Guys, here is my egg fry with some mayo. So let's just have it. अभी मैं करने वाली हूँ इंस्टा पिक विद जूली. Here she is. And और पैम्पर यू. मुझे पता है इसका स्पेलिंग गलत है, but yeah, okay. So let's call Julie. Julie, eat, up. Julie, eat. You're so good. I need to pamper you. Sit. Guys, we have got song and recitation. So let's see which one you're gonna take. It. Julie, it. Okay, song you chose. Okay. No, it's for Tommy. Okay. That's it for these videos. So because dinner में सेम मेनू था तो मैं और कुछ उन लोगों को चूज़ करने के लिए दी थी. So yeah, bye bye guys, love you guys, you guys rock.